Does that not sound utterly unintelligent? पैसा दे दे के अपनी कंडीशनिंग करवा रहे हो। Yes? Do all the books in the world come and condition you on their own, walking on their two feet? Which books condition you? Do all the websites come and affect you? Which website? The one that you choose. अपने आप जाते हो वहां पे अपनी दुर्गति कराने और फिर सोचते हो कि मेरी दुर्गति क्यों हुई। तुमने टिकट ले ली थी दुर्गति कराई है भाई, और नहीं मिल रहा था तो ब्लैक में लिया, पर करानी करानी जरूर है कैसे भी। एंड देन यू थ्रो योर आर्म्स अपार्ट इन वंडरमेंट, मेरे साथ ही क्यों होता है? तुम चाहते हो इसलिए होता है, तुम्हारी इच्छा है इसलिए होता है, और क्यों होता है? See how immediately there is some stimulus in the room and your head split just turn like this. I am here. Not. Solution has already presented itself to us. If our choices itself lead to our conditioning, which in turn leads to lack of choices. Are you getting it? If our choices lead to our conditioning, and conditioning leads to forfeiting of choices, lack of choices, then where do we start from? If we want to correct the situation, अगर स्थिति खराब हुई ही इसीलिए क्योंकि हमने खुद चूज किया था, तो स्थिति ठीक भी कैसे होगी जब तुम चूज करोगे? वो चॉइस कब होती है? ये चॉइसेस आप कब करते हो? एट एवरी मोमेंट इन योर लाइफ, रिमेंबर दिस आवर could have been an hour of getting rid of conditioning. It depends on you whether you choose to allow it to be. हर मोमेंट आप ऐसे फैसले कर रहे हो जो या तो आपको बचाएंगे या डुबाएंगे। It is not some grand, huge decisions in life that make it. It is not some big events in life that make life. It is the decisions that are happening every moment. Some of you will go out of this room with clarity. Some of you will go out of this room with an understanding of how conditioning operates and what you can do about it. And some of you will go out of your room, this room, exactly as they enter, distracted, confused. मैं वही हूँ, पूरा माहौल वही है, फर्क किस बात में था? फर्क कहाँ पे रहा? फर्क कहाँ पे रहा? फर्क कहाँ पे रहा? Tell me. You walked in together, you'll go out together. I am the same, my words are the same, yet some of you will walk out with clarity and others will walk out with confusion. फर्क कहाँ पे रहा? तुम्हारी understanding किस चीज से निर्धारित हो रही है? Your choice to, your choice about what, your choice to do what, your choice towards what. जो लोग सुन रहे हैं और समझ रहे हैं और जिन्हें क्लैरिटी आ रही है उनमें, और जो नहीं समझ रहे हैं और अपने खोए हुए हैं उनमें क्या फर्क है? एक फंडामेंटल अंतर क्या है इस वक्त? ठीक है, इस वक्त क्या अंतर है? अंडरस्टैंडिंग करने का डिसीजन क्या है?
the decision to attend not as in sitting on this chair, the decision to see clearly and not be distracted. Are you getting it? Are you getting it? If you can attend to your daily choices, you will see where conditioning comes from, and once you have seen that, there is no way it can affect you. Then you are a powerful man and an able woman. Then nobody can come and just enslave you. बात समझ में आ रही है? तुम्हारे जो ये मोमेंट टू मोमेंट निर्णय है, यही तुमको बचाते हैं या तुमको डुबोते हैं। तुम्हें से कुछ लोगों के अभी के निर्णय उनको जिंदगी भर काम आएंगे। जो बात अभी कही जा रही है, this has the potential to utterly affect your life. Open up your eyes. अब वो एक निर्णय होगा। एक छोटे सा एक सेशन ही करना है और क्या है? कोई बहुत बड़ा इसका शोर तो हुआ नहीं है, कोई बहुत ह्यूज इवेंट नहीं है। ये जिंदगी की एक रोजमर्रा की जितना डेली हमारे लेक्चर होते हैं वो भी ऐसा ही एक लेक्चर है। दीज सिंपल इवेंट्स ऑफ डेली लाइफ एंड योर डिसीजन विद रिस्पेक्ट टू ऑल सच मोमेंट्स इन सक्सेशन दैट मेक्स यू अप और डिस्ट्रॉय यू। बहुत बड़ी गलतफहमी है आपको, बहुत बहुत बड़ी गलतफहमी है। आपकी जिंदगी कुछ बड़े मोमेंट्स से बनती है। कल जगह पर था, वो स्टॉकिंग टू सम स्टूडेंट्स, सो दे सेड वन ऑफ द बिगेस्ट थिंग, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन अवर माइंड इज इंटरव्यू। मौसम आ गया है, इन दिनों नौकरियां पाई जाती हैं और हम भी कुछ नौकरियां इधर उधर से पा लेते हैं। इच्छुक हैं, क्या करें बताइए। They said our big day has come. They use the word D-Day. D-Day समझते हो? Day of deliverance. सबसे बड़ा दिन। हाँ, वाइज मैन, यस। एंड इफ यू आर अ मैन, राइज लाइक अ मैन, डोंट हाइड लाइक अ कार्ड। द रीजन आई मस्ट रिस्पॉन्ड लाइक दिस इज बिकॉज दिस इज एन इनजस्टिस टू एवरीबडी एल्स हु वॉन्ट्स टू स्पेंड सम प्रेशियस टाइम हियर। This is not only your time. You are affecting a few other sincere people. So, big day has come. Interview, job depends on it. Or all 4 years were spent in anticipation of this big day. What do we do now? मैंने उनसे पूछा, तुमने 4 साल जिस चीज का अभ्यास किया है अब उसका फल मिलेगा ना, जो तुम लगातार रहे हो तुम वही रहोगे। अभी तुम जैसे मेरे सेशन में थे वही इंसान है ना जो इंटरव्यू रूम में जाएगा। अरे यही इंसान है ना जो इंटरव्यू रूम में जाएगा। अरे हाँ, मैंने कहा कोई और चला जाएगा वहां पे, तुम बदल जाओगे क्या? जो तुम हो वही जाओगे। मैंने पूछा, जब जिंदगी भर तुमने अभ्यास किया है जिंदगी से भागने का, तो इंटरव्यू रूम में तुम बदल कैसे जाओगे? जब जिंदगी भर तुमने अभ्यास करा है हेजिटेशन का, तो तुम वहां बदल कैसे जाओगे? जब जिंदगी भर तुमने अभ्यास करा है लैक ऑफ अवेयरनेस का, तो तुम वहां बदल कैसे जाओगे? अब ये बोलने से क्या होगा कि ये मेरा डीडे है? डीडे कुछ नहीं होता। जो तुम हर पल हो वही उस पल भी रहोगे। देयर इज नो ग्रेट मूवमेंट, नथिंग न्यू हैपेंस ऑन दैट मूवमेंट। व्हाट यू आर, रिमेंबर, इन मैटर्स ऑफ द सेल्फ एंड इंडिविजुअलिटी कपड़े बदले जा सकते हैं डीडे के लिए, खुद को थोड़ी बदला जा सकता है यार।
अपनी टाई बदल लोगे, जूते पहन बदल लोगे, शेव कर लोगे, खुद को बदल सकते हो क्या? तुम बदल जाओगे क्या? एंड यू आर नॉट योर ब्लेजर और योर नेक टाई और योर शूज. आर यू योर शूज? शूज कैन बी चेंज्ड फॉर द डे ऑफ इंटरव्यू, बट हाउ कैन यू चेंज योरसेल्फ? पर हमें गलतफहमी यही रहती है कि जिंदगी बड़े बड़े दिनों से चलती है. That everything is a means to some end which comes like some milestone somewhere, and we are living for that, right? तो तुम क्लासरूम में होते हो तो तुम्हारा एंड ये होता है कि एग्जामिनेशन हो. ये तो कुछ नहीं है, असली चीज तो एग्जाम रूम में होगी. अगर एग्जाम ठीक से लिख दिया तो क्लासरूम में जो करा नहीं करा फर्क क्या पड़ता है? और इवन एग्जामिनेशन रूम इज ओनली अ मींस. अगर परसेंटेज आ गया किसी भी तरीके से तो आंसर शीट पे क्या लिखा क्या नहीं लिखा फर्क क्या पड़ता है? Am I right? Yes, sir. तुम्हें किसी ने सिखा दिया है और जिसने सिखाया है वो निश्चित ही रूप से कोई बेवकूफ आदमी होगा कि जिंदगी बड़े बड़े पलों से चलती है. कि जिंदगी में इंटरवल्स होते हैं. That life is a discrete variable. Somebody must have taught this to you. Life is a continuous variable, utterly continuous. No discontinuity at any point. It is not even a step function. It does not even have quantum leaps. It is utterly continuous. At no point is there any discontinuity. एक सतत धारा है जो बिल्कुल लगातार बह रही है, जिसमें कोई परिवर्तन अचानक से नहीं आ सकता कि आज मैं अचानक कुछ कर लूंगा. पर तुमको ये लगता रहता है कि कुछ ऐसा होगा जो अचानक से बदला जा सकता है. जो तुम हो वो नहीं बदला जा सकता. कपड़े बदले जा सकते हैं, कपड़ों से होगा क्या? वो ये कहेगा क्या, हाँ ठीक है मुझे आपका ब्लेजर और आपकी टाई पसंद आई, अब ऐसा करिए अपनी टाई और ब्लेजर छोड़ जाइए, मैं ऑफर लेटर दे देता हूँ. ठीक, तुम्हारी टाई को मिलेगा ऑफर लेटर, तुमको नहीं मिल सकता. लेकिन तुम जैसे हो, सेकंड ईयर में यहाँ मेरे सामने बैठे हो और तुम अटेंशन नहीं दे पा रहे, तुम नहीं समझ पा रहे मैं तुमसे क्या बोल रहा हूँ. इंटरव्यूअर जो तुमसे बोले वो तुम समझ जाओगे? तुम तो तुम ही हो ना कि नहीं हो? यहाँ पे जरा सी खटखट होती है तो तुम मुझसे आई कॉन्टैक्ट छोड़ के उधर देखना शुरू कर देते हो. इंटरव्यू रूम में खटखट होगी तो अचानक से अपने आप को रोक लोगे, उधर नहीं देखना है. तुम सोचते हो यही कि मैं रोक लूंगा, है ना? गलतफहमी है तुम्हें, नहीं कर पाओगे. यू आर प्रिपेयरिंग फॉर एन इमेजिनरी मूवमेंट विच इज नॉट इन द फ्यूचर, विच इज ऑलवेज हियर, एंड ऑल दिस प्रिपरेशन इज रविश. अगर कुछ करना चाहते हो तो ये जो साधारण रोजमर्रा की जिंदगी है इसमें करो. किसी बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इवेंट की, किसी बड़े दिन की तलाश मत करो. तुम सुबह उठते हो और जो मैं बोलूंगा उसमें तुम हंसी आएगी, पर तुम नाश्ता कैसे करते हो और तुम अखबार कैसे पढ़ते हो और तुम जूते कैसे पहनते हो और तुम किस तरीके से इंस्टीट्यूट में एंटर करते हो, इससे तुम्हारी पूरी जिंदगी निर्धारित होती है. न तुम्हारे 10th की परसेंटेज से, न 12th की परसेंटेज से, न तुम्हारे चेहरे से, न तुम्हारे कपड़ों से. तुम इस वक्त यहाँ पर बैठे हुए हो तो तुम किस तरह बैठे हो और तुम किस तरह सुन रहे हो, इससे तुम्हारी जिंदगी निर्धारित हो रही है. तुम्हारी बाइक के मॉडल से नहीं होगी. कोई भी जो तुम बड़ी घटना सोच रहे हो कि मेरा बर्थडे आएगा और दिवाली आएगी, उससे नहीं होगी. दिस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट डे. बड़े बड़े दिनों पे कुछ नहीं होता. आज जो तुम कर रहे हो, जिसको तुम हीन समझते हो, जिसको तुम समझते हो कि ये तो फालतू की चीज है, जिसको तुम सोचते हो कि ये क्या रखा है इसमें, बड़ा दिन तो आने वाला है. Right now, the choices that you have.
दे मेक यू एंड दे डिस्ट्रॉय यू. अभी यहां से बाहर निकलोगे, जो करोगे बाहर, वो बताएगा कि तुमको इंडिविजुअल बनना है या भीड़ बनना है. आई अंडरस्टैंडिंग दिस बात आ रही है समझ में. आई अंडरस्टैंड व्हाट आई एम टॉकिंग ऑफ इज समथिंग नॉट वेरी प्लेजेंट, इट इज नॉट ग्लैमरस एट ऑल. अगर ये मैं आपको बताऊं कि खूब प्रिपेयर करो और फिर एक दिन फरिश्ते उतरेंगे और वो कयामत का दिन होगा और उस दिन तुम्हारी सुनवाई होगी और अप्रेजल होगा, दैट्स द राइट वर्ड, और उस दिन तुम्हारा अप्रेजल होगा, तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अब आगे को टाल दी गई है, हमें अभी कुछ नहीं करना है, जो होगा वो आगे होगा. पर मैं तुमसे कह रहा हूं कि जो हो रहा है वो अभी हो रहा है और जो तुम दिन रात कर रहे हो उसमें हो रहा है, सुबह से शाम तक एक एक चीज जो कर रहे हो उसमें हो रहा है, और सुबह से शाम तक अपनी छोटी मोटी चॉइसेस का ख्याल करो कि कर क्या रहे हो, क्या कर रहे हो, मुस्कुरा रहे हो तो क्यों मुस्कुरा रहे हो, समझो तो. किसी ने बोला चल, अरे तो क्यों चल दिए, किसी ने बोला मत चल तो भाई रुक क्यों गए, समझ भी रहे हो. बगल वाला जोक सुना रहा है, कोई तुम्हारी ऑब्लिगेशन है हंसने की, तुम कोई मशीन हो कि उसमें जे बटन दबाया और तुमने हंसना शुरू कर दिया. तुम कोई मशीन हो, बगल वाले ने गुस्सा दिलाया और तुम गुस्सा हो गए. यही है. सोच रहा हूं तो क्यों सोच रहा हूं, Am I obliged to think? अगर हूं तो क्यों हूं, अगर नहीं हूं तो क्यों नहीं हूं, मैं हूं भी, Do I exist? That is what it is. I really hope that after around 8 months of HIDP, your concepts about your development have been changed at least somehow. That you are not thinking of becoming glittering film stars anymore in the name of personality development. Personality development का मतलब ये है कि हमें बता दिया जाएगा कि येलो शर्ट के साथ किस रंग की टाई बहुत अच्छी लगेगी. I hope that much has been understood. I hope you have understood that developing yourself does not mean developing yourself for some occasion or for some job interview. Is that much clear? Have you understood that you are continuous? Have you understood that you are living life this moment? And it must be understood this moment. Are you not getting so much? Free of conditioning, just observe. And great opportunities for observation are always present. You know what? जब आप लोग बाहर वो कर रहे थे जो आप कर रहे थे, आप भी में से कोई था कोई धुरंधर बिल्कुल पहुंचा हुआ जो वहां से बोल रहा था बाहर निकलो कितनी देर पीडीपी करोगे, one of you is sitting here right now and he is my friend because he has done me a favor. When you are doing all that, I told that batch, sit very very attentively. This is your finest moment. This is the moment when you must observe that crowd. This is the moment when you must observe the difference between man and sheep. And when you were doing that, this crowd was sitting in meditation. And their challenge was to remain meditative even as you were behaving like animals. Life gives you enough opportunities to observe. That was an opportunity for them to observe you. And I told them that they are not observing you. I said you are observing yourself. Because they are one amongst you. उनके साथ तुम बाहर होते, तुम भी वही कर रहे होते. Life gives you enough to observe. Can you observe the squalor on that
ट्रैफिक जैम, आज मुझे वहां पे 10 मिनट लग गए. कैन यू अंडरस्टैंड व्हाट हेल इज हैपनिंग? इफ यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग ऑन अ ट्रैफिक जैम, यू हैव अंडरस्टूड एवरीथिंग. ये जो आपका चौराहा है मोहन नगर वाला, यहाँ पे क्या हो रहा होता है रोज, वहीं से निकलते होंगे ज्यादातर लोग. समझने की कोशिश की कि क्या है, या बस इतना तो किया है कि मेरी बाइक कैसे आड़े तिरछे निकाल के बस निकल जाऊं. इफ यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग, व्हाट इज इट अबाउट ह्यूमन बीइंग्स दैट मेक्स देम क्योटिक, देन यू आर अंडरस्टैंडिंग मच. दूर जाना है, बहुत दूर है क्या वो मोहन नगर वाला? उतनी दूर जाके समझ सकते हो, और उतनी भी दूर नहीं जाना चाहते तो खुद को देख लो. Is it a choice or not to enter the HIDP session? And many of you make that choice, in fact all of you make that choice every day. Some decide to enter the gate and some decide to escape from the gate. Am I right? Yes, sir. Don't you see how exactly, how precisely, how directly that is affecting your life? तुम्हें कोई रिपोर्ट कार्ड देना पड़ेगा क्या, तब तुम्हें समझ में आएगा कि इंस्टेंटेनियसली कोई आकर के कोई झूठ लगाओ तुम्हें बताएगी इस मोमेंट पे, इस मोमेंट में तुम्हारे दो नंबर कट गए फ्रॉम द मार्कशीट ऑफ लाइफ. तो फरिश्ता थोड़ी उतरेगा बताने के लिए कि अभी तुम बंद करके जा रहे हो ना, देखो तुम्हारे जिंदगी में से दो नंबर कट गए. तो अपनी अवेयरनेस, अपनी अटेंशन की बात है ये जानना कि इस मोमेंट पे आई लॉस्ट द बैटल, राइट नाउ आई लॉस्ट द बैटल, गया गेम खत्म. करते हो दिमाग फैसला ही नहीं करते हो, उन्हीं फैसलों को देखो कि मैं ये क्या फैसले कर रहा हूं, और उससे इतना पावर निकलेगा कि फिर कभी कोई तुम्हारे ऊपर अपनी मर्जी नहीं चला सकता. उससे इतने पावरफुल हो जाओगे, समझ तुमको इतना पावरफुल बना देगी कि तुम जान देने को तैयार हो जाओगे लेकिन अपनी समझ के विरुद्ध कुछ नहीं करोगे. बात समझ रहे हो?